ढीला। रुकू में भी जाके देखेंगे अकड़ाव किसी जगह बढ़ा तो नहीं। कम हुआ है थोड़ा सा, कम हुआ है, पहले ज़्यादा था ना। ठीक है। ये दर्द करने से दर्द होती है। ये दर्द है। अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ सलमान फिरोज़, आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में हम आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाले हैं इफ्तिखार अहमद साहब की। आज इनका पहला सेशन है, तो आज ज़रा इनका सेशन करते हैं, इनकी वीडियो बनाते हैं और उसके बाद फिर इनसे डिस्कस करते हैं कि इनकी तबीयत कैसी है। कंप्लाइंस इनकी ये है कि इनकी लो बैक पेन है, इनकी कमर में पेन है, 1 से 2 महीने इन्हें हो गए हैं, लेकिन कल रात से इनकी दर्द ज़रा ज़्यादा है। तो ज़रा आज इन्हें असेस करते हैं और एडजस्ट करते हैं। इफ्तिखार साहब उल्टा लेटेंगे ज़रा पेट के बल। आपको करवाते हुए किसी जगह पेन हो या लगे यार मुझे से पेन हो सकती है या डर लगे, आपने बताते रहना है, क्योंकि पहला सेशन है। तो आप अगर बताते रहेंगे ना, हमें पता होगा कि आपकी तबीयत कैसी है, आपका मजाज कैसा है, ये सारी चीज़ें ना। तो हर साहब, जिस तरह हर मोटरसाइकिल की ट्यूनिंग होती है, गाड़ी की अलाइनमेंट होती है, अलाइनमेंट ना हो तो बबलिंग वगैरह इस तरह के मामलात होते हैं। इस तरह अल्लाह ने हमारे जिस्म को भी मशीन बनाया है, इसकी भी सर्विस, ट्यूनिंग, मेंटेनेंस, अलाइनमेंट, ये सारा कुछ ज़रूरी है। अल्लाह, अब आपकी हाइट माशाल्लाह बड़ी है ना, तो इसमें इतने वजूद को स्टेबल रखने के लिए मसल्स में पावर नहीं होगी तो फिर दर्दें निकलेंगी ना। इसलिए कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज़ हैं वो आप करेंगे तो आपकी तबीयत में बेहतरी आएगी। तो असल दवाई हमारी वर्जिश है। कंधे बिल्कुल ढीले, मैं इस जगह पे हल्का सा वेट डालूंगा, लंबा सांस बाहर। दर्द तो नहीं इसे, फिर से आराम आराम से। फिर से बिल्कुल ढीला जिस्म। किसी भी जगह दर्द नहीं होना, गर्दन भी बिल्कुल रिलैक्स्ड, बिल्कुल ढीला। ठीक है, 1 मिनट सीधा लेटेंगे। कभी आपको वॉक का, जिम का शौक ही नहीं रहा? शौक है, करते नहीं? और जाना था पहले से शुरू से। ढीला ढीला, बिल्कुल ढीला। बिल्कुल टांग सीधी, हाथ दोनों पेट पे। हमारे जब हिप में स्टिफनेस होती है ना, हिप की मूवमेंट सही नहीं हो रही होती, तो चलते फिरते सारा लोड हमारी स्पाइन लेती है। ऐसे तो हमारे जो हिप है, चूल्हे हैं, ये मोबाइल होने चाहिए, यानी कि इसमें मूवमेंट स्मूथ होनी चाहिए। नॉर्मली बैठने की रूटीन जब होती है, वॉक बहुत कम होती है, तो हमारे हिप ट्रेन ही नहीं होती मूवमेंट के लिए, जिसकी वजह से ये वाली दिक्कतें आती हैं। बिल्कुल ढीला। जब आपको दर्द ज़्यादा होती है, खांसने छींकने में दर्द बढ़ती है।
अच्छा, हमारी रीढ़ की हड्डी जी इस तरह दबती है सारा दिन, जी जी ज़मीन हमें अपनी तरफ खींच रही है, जी जी इसे रिवर्स करना बड़ा ज़रूरी है। कि मैं आपकी गर्दन में हल्का सा लपेट के थोड़ा सा खींचूंगा, इसका खिंचाव नीचे कमर तक भी आ सकता है, दर्द नहीं होनी चाहिए। ठीक है। सर उठाइएगा नीचे, जुबान दांतों में ना आए, दांत आपस में जोड़ लीजिएगा। गर्दन ढीली, पेट नरम, लास्ट ठीक है। इसका खिंचाव कहाँ तक आया है? ये सेंटर तक गया। नीचे बिल्कुल ढीला, ठीक है। आप नीचे हो जाएंगे और मेरी तरफ करवट लें, नहीं सारी तरह रहेगा, थोड़ा सा इस तरफ हो गया, करवट लेकर लेटते हैं ना कुछ ऐसे। ये बेहतरीन। अब ये टांग फोल्ड, टांग सीधी, बाजू दिखाइएगा मुझे नीचे वाला, फिर वो कमर ढीली, पेट नरम। जी ठीक। गिरते नहीं आप, बेफिक्र हैं। कंधा बिल्कुल ढीला, लंबा सांस बाहर, बिल्कुल ढीला, बस। ये लगी तो नहीं? ये इधर, ये टांग सीधी, इस तरफ चेहरा रख के देखेंगे, चेहरा उस तरफ, ये लंबा सांस बाहर, पूरा फिर से, बस उस तरफ करो। इसे दर्द तो नहीं है किसी जगह? टांग फोल्ड, टांग सीधी, अल्लाह, बाजू, लंबा सांस बाहर, गिरते नहीं, बेफिक्र नहीं, कंधा ढीला, बस बिल्कुल ढीला। ये घुट अपना मजबूती से पकड़ लेंगे किस जगह पे, जहाँ मेरी एल्बो, ठीक है, इधर जा रहा है, ठीक है। टांग सीधी, घुट पकड़ लेंगे अपना आराम से, घुट घुट, ये पकड़ेंगे, ये लंबा सांस बाहर, बस ऐसे, इधर साइड पे ये कोनी यहाँ पर पकड़ेंगे, टांग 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 टांग, बिल्कुल ढीला, बस। अब आप सीधा देखेंगे बिल्कुल, ठीक है, खिंचाव आए, दर्द ना, किस जगह आ रहा है एग्जैक्ट? अब ठीक है, थोड़ा सा खिंचाव है, थोड़ा सा किस जगह? अब बैठेंगे आराम से, पाँव ज़रा उस तरफ कीजिएगा, सर नीचे, सर नीचे, बिल्कुल ढीला, दूसरी तरफ बिल्कुल रिलैक्स्ड, कोनी ढीली, जी जनाब। इस तरह है
कि हमारी ना स्पाइन में स्ट्रेटनिंग है। जब भी हमारी रीढ़ की हड्डी पीछे से सीधी होती है ना, तो पट्टे अकड़ जाते हैं। आपके पट्टों में काफ़ी अकड़ा हुआ है। इस पोजीशन में एक दो वर्जिशें हैं वो हमने करनी है ताकि अकड़ाव कम हो, पहले नंबर पे। उसके बाद हमने अपने बूट बदलने हैं। आपने वो वाले जूते पहनने हैं, इसे कहते हैं वेज शूज़, जिसकी हील थोड़ी सी ऊंची हो। होते हैं ना, हील ऊंची होती है, आगे से फ्लैट होते हैं। वो वाले जूते पहनेंगे तो आपकी कमर ऐसे होगी, ऐसे सीधी है। जब तक सीधी रहेगी तो आगे कोई भी आपने झुक के वज़न उठाया, कुछ काम करेंगे, दर्द आपकी शूट कर जाएगी। वो दूसरे शूज़ मेरे ऊंचे ही हैं, मैं शुरू से ऊंची हड्डी वाले पहनता हूँ, जो यानी कि जो स्लीपर होते हैं ना, वो हमेशा मेरे ऊंची हड्डी वाले होते हैं। ठीक है, तो ये क्यों थोड़ी पहने? सी प्लेन है, दूसरे मेरे शूज़ है ना जो उधर, वो वैसे नहीं पहन के आया, वो ऊंची। हाँ, वो पहना करें आप, वो ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। इसकी ये जो है ना आपको दर्द बढ़ाएंगे, यानी कि इसमें अगर आपने कोई वज़न उठाया, कोई इस तरह का झटका लगा। मैं महसूस करता हूँ, हाँ जिसका मुझे पता है वैसे, इसे ना कि नमाज पढ़ने के लिए तो बार बार उतारने पड़ते हैं। बस ये ज़्यादा इसकी नमाज की वजह से इसको रखा हुआ है। अच्छा, अब इस तरह है कि आपका ये मैंने किया एडजस्ट, बोनी स्ट्रक्चर को अलाइन किया। अभी हमारा मस्कुलर वर्क अंदर होना है, यानी कि आपको मज़ीद आधा पौना घंटा अंदर भी लगना है। करवाते हुए किसी चीज़ में दर्द हो, आपने बता देना है डॉक्टर को कि जी मुझे दर्द हो रही है, कड़ाव आ रहा है, ताकि हमें ना पहले सेशन में तो मुश्किल होती है कि हमें पेशेंट को समझना ज़रा पड़ता है। उसके बाद हमें पता चल जाता है यार इसकी तबीयत ऐसे है, इसको इस तरह लेके चलना है। अब थोड़ा सा चल के देखिए, किसी जगह दर्द बढ़ी तो नहीं है आपकी? हल्का सा रुकू में भी जाके देखेंगे, अकड़ाव किसी जगह बढ़ा तो नहीं? कम हुआ है थोड़ा सा, कम हुआ है, पहले ज़्यादा था ना। ठीक है। ये दर्द करने से दर्द होती है, ये दर्द है, ये दर्द थोड़ी सी कम हुई है पहले से। अच्छा, लेकिन अभी जिस्म गर्म है, अभी एग्जैक्ट नहीं कहा जा सकता कि ये कम है, ये कम ही रहेगा, क्योंकि जिस्म गर्म होता है ना, बड़ा अच्छा लगता है। असल तबीयत हमें पता चलनी कल सुबह, जब आपने कल सुबह सो के उठना है, तब हमें पता चलेगा यार दर्द में कुछ अफाका हुआ है, दर्द पहले से ज़्यादा हुई है, पहले से कम हुई है। वो आप आगे जब हमें बताएंगे तो उसकी बेस पे हम डिज़ाइन करेंगे कि आपको वर्जिश कौन सी करानी है, क्या एक्टिविटी करानी है, खुराक में क्या रखना है, तो ये सारी चीज़ें ठीक हो गए। परेशान तो नहीं है? कोई सवाल? नहीं, बस ये दर्द आपको बताइए, इसका बस इलाज हो जाए, बस ये दर्द खत्म हो जाए। बस ये अल्लाह पाक खैर करेगा इंशाल्लाह। अभी आपका अंदर सेशन शुरू करते हैं। ठीक हो।